गहरी खाई के किनारे एक शेर का बच्चा पेड़ से लटक रहा होता है। उसकी छोटी सी जान खतरे में होती है। शेर पूरी ताकत से कोशिश करता है, लेकिन बच्चे को ऊपर नहीं खींच पाता। घबराकर शेर हेल्प के लिए जंगल से रोड की तरफ दौड़ता है। तभी एक गाड़ी वहां से गुजर रही होती है। शेर अचानक रास्ते के बीच खड़ा हो जाता है और जोर से दहाड़ता है। ड्राइवर घबराकर गाड़ी रोकता है। शेर अपनी आंखों और आवाज से उस आदमी से मदद मांगता है और उसे खाई की तरफ ले जाता है। वहां देखते ही देखते आदमी पेड़ से लटके बच्चे को संभालकर उठा लेता है और अपनी गोद में ले लेता है। शेर प्यार से बच्चे के पास आता है और दोनों सुरक्षित होते हैं। आदमी कैमरे की तरफ देखकर कहता है, इतनी जान बचाने की कोशिश के बाद भी आपने वीडियो को लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।